अक्टूबर हिट की रिलीज के साथ राज्य सहित पूरे देश में ठंड हो रही है। कई क्षेत्रों में तापमान 10 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ गया है, जिससे कई लोग गुलाबी ठंड का आनंद ले रहे हैं। भले ही इस अवधि के दौरान हर साल मौसम समान हो, लेकिन यह नहीं भूलना चाहिए कि कोरोना भी इस साल के ठंड के मौसम का साथी है। यद्यपि पिछले कई दिनों से कोरोनरी हृदय रोग के रोगियों की संख्या में कमी आ रही है, विशेषज्ञ नागरिकों को इसी तरह की चेतावनी जारी कर रहे हैं। जबकि कोरोना ग्राफ गिरावट पर है और पहली लहर पूरी होने वाली है, दूसरी लहर की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता है। स्वास्थ्य प्रणाली एक संभावित दूसरी लहर के खिलाफ तैयारी करती दिखाई देती है। कोरोना ने फिर से अपना सिर उठाया क्योंकि सार्वजनिक जीवन सामान्य हो रहा था, क्योंकि उसे विदेश में कई स्थानों पर बंदी बनाया जा रहा था। स्थिति इतनी खराब है कि यह लंबे समय से बंद है। ये सभी विदेशी देश वर्तमान में अत्यधिक ठंड का सामना कर रहे हैं। इस बीच विशेष रूप से ऐसी महामारियों में क्या इस ताजपोशी के मामले में एक और लहर आएगी, वर्तमान में किसी के पास इसका जवाब नहीं है। लेकिन अन्य देशों की स्थिति को देखते हुए भारत और महाराष्ट्र में अधिक सतर्कता बनाए रखी गई है और पूर्व तैयारी के संदर्भ में योजना बनाई गई है। कुछ दिन पहले राज्य के स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने कोरोना की पृष्ठभूमि पर नियुक्त राज्य टास्क फोर्स और डेथ ऑडिट कमेटी की बैठक बुलाई। कोरोनरी मृत्यु दर को कम करना और इस समय कोरोना की संभावित दूसरी लहर की तैयारी की समीक्षा की गई। उन्होंने राज्य के नागरिकों से पटाखों से मुक्त दिवाली मनाने की भी अपील की। शुभम महात्रे के साथ गणेश वटकर। सनसनी के लिए सनसनी न्यूज के साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।